वैगन आर की एयर कंडीशन जब हम एसी को स्टार्ट करते हैं तो उसमें से एक आवाज़ आनी शुरू हो जाती है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ न्यू वैगन आर BS6 की बात कर रहा हूँ। और जो आपके मुझे मेल रिसीव होते हैं, जो आपके क्वेश्चन रिसीव होते हैं, उसके अकॉर्डिंग जब उस पर देखा गया तो वास्तव में आपने जो पूछा था, आपने देखा था, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं थोड़ा इरिटेट ज़रूर करता है। और आई होप कि इस पे जो है मारुति को काम भी करना चाहिए। और उम्मीद है कि ये बात अगर मारुति तक पहुंच रही है तो मारुति सुजुकी को पुनः इसको एक बार कंसीडर ज़रूर करना चाहिए। तो माय डियर फ्रेंड्स एंड माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक वंस अगेन। मैं हूं डॉक्टर वेद और आप देख रहे हैं लॉन्ग ड्राइव स्टे एंड फूड। जी हाँ, आप देख रहे हैं लॉन्ग ड्राइव स्टे एंड फूड। हमारे चैनल पे आपको हर एक जानकारी बहुत ही रिसर्च के साथ दी जाती है। हम जिस चीज़ को पाते हैं, देखते हैं, परखते हैं, उसके बाद किसी नतीजे पर पहुंचते हैं। तो आपको यहाँ पे जानकारियाँ जो मिलती हैं वो लॉन्ग ड्राइव से मिलती हैं। लॉन्ग ड्राइव सेफ्टी, हाईवे सेफ्टी, रात को कहाँ रुका जाए, फैमिली के साथ हैं तो कौन सा होटल आपके लिए बेहतर होगा, और इसके साथ साथ आपका लजीज और जायकेदार भोजन कहाँ मिलेगा और टेस्टी डिनर कहाँ मिलेगा, ये सारी बातें आपके साथ हम शेयर करते रहते हैं। तो आज जो मैं बात कर रहा हूँ वो वैगन आर के एयर कंडीशन का जब हम स्टार्ट करते हैं और जब वो जैसे मान लीजिए कि हमने पॉइंट 1 पे रखा, चलो ठीक है, वहाँ तक तो अच्छी बात है। 2 पे किया, थोड़ा सा और उसकी जो हमिंग और आवाज़ बढ़ जाती है। 3 पे किया और बढ़ जाती है। 4 पे किया तो ऐसे लगता है कि वो कोई फराटा फ़ैन चल रहा है। जी हाँ, तो ये थोड़ा सा बड़ा अजीब लगता है जब मैं भी गाड़ी ड्राइव करता हूँ। और अगर इसकी स्पीड को हम बढ़ा देते हैं ये, तो ये समझ में क्या हम, मुझे लगता है कि सबको इरिटेट करता होगा। अब ये समझ नहीं आता है कि हमारी गाड़ी की स्पीड उतनी तेज़ आ रही है या हम अंदर की आवाज़ को सुन रहे हैं। तो ये जो आवाज़ आता है, एसी की कूलिंग तो ठीक है, चलो ठीक है, स्पीड बढ़ाते हैं, कूलिंग बढ़ती है, स्पीड बढ़ाते हैं, फ़ैन की स्पीड बढ़ती जाती है तो डेफिनेटली वो आवाज़ तो करेगा ही करेगा। तो इस चीज़ पे अगर देखा जाए तो एक ये मारुति वैगन आर की जो है एक नेगेटिव है पॉइंट्स मुझे नज़र आया अपने जब मैं ड्राइव करता हूँ और जाता हूँ। जो कंफर्ट जोन की अगर बात करूँ तो ये मुझे थोड़ा सा इरिटेट ज़रूर करता है और बहुत से लोगों को भी ये इरिटेट ज़रूर करता होगा। तो इस एसी पे मारुति को और एक बार सोचना चाहिए, कंसीडर करना चाहिए और समझना चाहिए। बाकी बहरहाल जो भी टेक्नोलॉजी है इनकी अच्छी है। बहरहाल जो भी एसी इन्होंने, अगर हम मिनिमम और एवरेज पे एसी को रखें तो शायद हमें उतना नॉइज़ नहीं मिलता है। लेकिन जैसे जैसे हम उसको बढ़ाते जाते हैं, जैसे आप पॉइंट्स बढ़ाएंगे, 3 पे जाएंगे, 4 पे जाएंगे और अगर हाई पे आप चले गए तो सर वो जो फ़ैन चलने की आवाज़ आती है ना, वो थोड़ा सा अजीब फील होता है। कूलिंग तो होती है, सब चीज़ होती है, एक तो ड्राइव, फिर वो आवाज़, फिर बाहर की आवाज़। तो मुझे लगता है कि लोग गाड़ी चला रहे हैं, जो लोग गाड़ी चला रहे हैं उनके लिए ये साउंड बहुत अच्छा नहीं है। इस साउंड को, इस आवाज़ को जैसे भी हो कंपनी को कम करने के बारे में ज़रूर सोचना चाहिए। उम्मीद है कि आपके क्वेश्चन का जवाब आपको मिल गया होगा। इरिटेट ज़रूर करता है, कहीं कोई डाउट नहीं है। और आपने जो देखा है, सुना है, बिल्कुल सही सुना है, इस तरह की आवाज़ें ज़रूर आती हैं। तो इसी के साथ इजाज़त चाहेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम पुनः हाजिर होते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। विश यू ऑल द बेस्ट। थैंक यू फॉर वॉचिंग, थैंक यू फॉर लर्निंग।